हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक अगेन। तो आज हम लोग सीखेंगे पोयम जिसका नाम है टू लिटिल ब्लू बर्ड्स। लेट्स गेट स्टार्ट। ओके। टू लिटिल ब्लू बर्ड्स अप इन अ ट्री built a nest for all to see. Along came the babies, 1, 2, 3. Now they are all a happy family. चलिए एक बार फिर से हम लोग पढ़ेंगे इसे। टू लिटिल ब्लू बर्ड्स अप इन अ ट्री built a nest for all to see. Along came the babies, 1, 2, 3. Now they are all a happy family. चलिए फिर से। Two little bluebirds up in a tree built a nest for all to see. Along came the babies, 1, 2, 3. Now they are all a happy family. वीडियो को लाइक करिए, चैनल्स को सब्सक्राइब करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। देखिए आप लोग कर नहीं रहे हैं ऐसा, आप लोग करिए, अच्छा लगता है।